Sometimes I may. Es una hipotética real. ਹੋਰ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ੀ ਭਰਾ ਦੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਕੀ ਕਰਦੀ ਪਈ ਆ ਪਰ ਯਾਰ ਮੈਂ ਉਸਕਾ ਨਾ ਕੈਮਰਾ ਚੁਰਾ ਕੇ ਲਈ ਹੂੰ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਛੋਟੀ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਸਕੂੰ ਸੋਰੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਸਕਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ 2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਹਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੇਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਲੋ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਕਹਾਂ ਪੇ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਬੇਕਰੀ ਸ਼ੋਪ ਕੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਖੜੀ ਹੂੰ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ ਜਾ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਆ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਆਪਾਂ ਉਸਕੇ ਲਈ ਕੇਕ ਲੇਂਗੇ ਔਰ ਉਸੇ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦੇਂਗੇ ਕਿ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਉਸੇ ਕੈਸਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹ ਵਲੌਗ ਕੈਸਾ ਬਣ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਵਲੌਗ ਵਲੌਗ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੇ ਆਤੇ ਬਟ ਹਾਏ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਦੇਖੋ ਹੈਲੋ ਕਿਦਾਂ ਕੈਂਟੋ ਸਾਰੇ ਹੈਲਪ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹ ਕੈਸੇ ਬਣ ਰਿਹਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਚਲ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰ ਕਿਦਾਂ ਕਿਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਆ ਸ਼ਾਪ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੋ ਯਾਰ ਕੁਛ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਚੈਨਲ ਹੈ ਔਰ ਰਿਸ਼ੀ ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਕੁਛ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਨਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਫਾਈਨਲ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੇਕ 'ਤੇ ਕੀ ਲਿਖਵਾਉਣਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਲਿਖਵਾਉਣਾ ਹੈ ਕਰੀਏ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 3ਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀ ਹਾਂਜੀ Sometimes I make this life thing harder than it needs to be. Chalo. Chal rahe hain Rishi ke ghar. Theek hai, hame nahi pata uski reaction kya hogi. But pata nahi tumhe uska kaisa vlog ban raha mujhe nahi pata. अच्छा चैनल जैसे 2 साल पहले स्टार्ट हुआ था मैं तो था नहीं तब तो बताओ थोड़ा कैसे स्टार्ट हुआ था क्या था मतलब ऋषि ने जैसे मतलब बहुत जुगाड़ हुआ शुरू से सबको तुम्हें पता ही है ना तुम्हें सारे पता ही हैगा कि ऋषि कितना जुगाड़ू है तो उन्हें बहुत सारे चैनल बहुत सारे काम बहुत सारी चीज़ा की लाइफ से है ना तो फिर उन्हें चैनल शुरू किए इस तो पहले 3-4 चैनल और शुरू किए थे वो बंद हो गए इन्हें फिर एक दिन ना मतलब ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਔਰ ਯੂਨੀਵਰਸ ਬਾਰੇ ਨਾ ਤੋ ਇਸਕੋ ਇੱਕ ਦਿਨ ਐਸੀ ਹੀ ਅਚਾਨਕ ਸੇ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਮੈਂ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕਦਮ ਧਿਆਨ ਆਇਆ ਕਿ ਨਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਕੁਛ ਕਰਦਾ ਜਿਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਜਿਸ ਕੰਮ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਵਾਂ ਮੇਰੀ ਰੀਅਲ ਦਿਖੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕੈਟ ਚੈਨਲ ਯਾਰ ਐਕਚੁਲੀ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਵਲੌਗ 'ਤੇ ਕਿਆ ਬੋਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ੀ ਭਰਾ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਵਲੌਗ ਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਬੈਕਅਪ ਦਾ ਕੈਮਰਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸ਼ੇਰ ਹਾਂ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਕੀ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹਾਰਡਰ ਦੈਨ ਇਟ ਨੀਡਸ ਟੂ ਬੀ ਨਾ ਤੇਰੀਏ ਯਾਰ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਜਿਕ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰ ਚਲੋ ਅਭੀ ਦਬਾ ਦੋ ਯਾਰ ਹਮ ਨਾ ਅਸੀਂ ਨਾ ਇਹ ਸੋਚ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਨਾ ਵਲੌਗ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਨਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਾਂਗੇ ਬਟਨ ਨੂੰ ਪਰ ਆਂਟੀ ਕੋਈ ਆਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਜਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਆਂਟੀ ਅੰਦਰ ਗਏ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਹੀ ਸੀ ਆਂਟੀ ਪਲੀਜ਼ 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 ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਤੇ ਨਾ ਜਾਓ 5th floor 'ਤੇ ਜਾਓ ਉਹ 5th floor 'ਤੇ ਹੀ ਗਈ ਹੈ ਚਾਬੀ ਚੁਬੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਤਾਂ ਕਿ ਹਮ ਆਰਾਮ ਸੇ ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਸੇ ਅੰਦਰ ਜਾਏ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸਿਰਫ ਸ਼ਟ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਯਾਰ ਉਸਨੇ ਅਭੀ ਤੱਕ ਲੌਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਸੇ ਪ੍ਰੇ ਕਰ ਕਿ ਉਸਨੇ ਲੌਕ ਨਾ ਕਿ ਚੱਲ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਇਸ ਲਈ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਉਸ ਰੂਮ ਮੇ ਰਿਸ਼ੀ ਐਡਿਟਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਦਿਲ ਲਗਾ ਲਓ ਇਤਨਾ ਯਮੀ यार तुझे पता मैंने इतनी पंजाबी इतनी हिंदी मिक्स कर करके तेरा ब्लॉग क्या किया है मुझे बोलता है
यार ब्लॉग ही नहीं समझ आ रहा क्या बनाया क्या बोले, मुझे भी नहीं पता था सुबह तक। मैंने कहा चल यार आज इसका ये तो कुछ करते हैं, पता नहीं ब्लॉग बनेगा भी कि नहीं, मुझे नहीं पता। करिए पर शुरुआत है, चलो फिर अभी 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 भाई साहब, भाई साहब ऐसा है कि कैमरे के आगे की हमने जितनी रफ्तार संभाल ली हाँ। अब आप संभालो, ये आपका ही है, ये ना ये हमसे कहता है ये तू ही कर। ये बच्चा बहुत बड़ा हो गया है, अभी बहुत बूढ़ा होगा ये चैनल, देखना जब इसकी लातें कांपेगी। अभी ये 3-2 साल का हो गया ये बेबी, होना पा पंजाबी चैनल में बड़ा करना है। Sometimes I make this life thing harder than it needs to be. Not that yet. I can't see. I was stressing about money for my rent, but the money that I spent last night with my friends was worth it. Sometimes. ये देखो जो इंसान कभी नहाता नहीं है वो आज मुंह धो रहा है। होली चली गई है, तुम्हारे 1 साल का कोटा पूरा हो चुका है। यार ऋषि ऐसा क्यों होता है मेरे साथ, मैं इतनी जान लगा के शॉर्ट्स बनाती हूँ, इसने आज तक कोई सीन नहीं दिखाया होगा जो मैंने बनाया। आप प्रीच किसे भी प्रमोशन नहीं करी थी। जो आज मैंने बनाया है व्लॉग वो मतलब प्लीज आना चाहिए चैनल पे, क्योंकि मैंने बहुत जान लगाई है। प्लीज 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 प्लीज। वो गाने में लाइन है ना कि मैं जहाँ भी गिरता था तो थापियां मारती थी, थापियां कपड़े तोड़ने थापियां नहीं पेट पे थापियां मार दी। ऐ सारे सिर्फ पंजाबी ब्लॉग वाले समझ सकेंगे कि थापियां हुंदा की है। YouTube फैन फेस्ट ते कुछ नवी खप पैन वाली है, बस एक लाइन दसती है, बस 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 बस, इस तो ज्यादा नहीं दसना। एक्चुअली होया कि ये बेचारी ने पहली बार अटैम्प्ट किया खुद कल्ले व्लॉगिंग करन दा, ते मैनू कह रही कहती मेनू हुणे हुणे रिएक्शन देखो, हुणे हुणे देखो भी किहो जी होई है, तुसी चैनल ते पाओगे भी या नहीं पाओगे। ते आपां ओ प्ले करन लगे आ, वेखदे ने इहने की रंग लाए है। ओ आशीष लग गया आएगा, बहुत सही लग रही है, कुछ नया सा लग रहा। पता लिफ्ट के नीचे कितनी देर खड़े रहे, पंजाबी में किदा हो मेरे कैट हो सारे, तुम लोग सोच रहे होंगे मतलब तुम सोच रहे होंगे कि ऋषि कितने है, उसके लिए असि सोच रहे हैं पंजाबी बोलनी है, चाहे मैनु आवे चाहे ना आवे, ते हिंदी पंजाबी मिक्स छोटा जा केक लेके जाने हैं, थोड़ा जा सेलिब्रेट कराने कि देखो तू कितने पहुंच गया, कितना चंगा चल रहा है तेरा दूजा वाला चैनल, ते चलते हैं फिर शॉप च। मैनू नहीं पता किदां व्लॉग बनाते बट मैं ट्राई कर रही हूं। चेक करो कैसा है, मैंने ऐसे किया है कि मैंने आशीष को बुलाया। अच्छा ठीक है, मार्केट में ठीक है, उन्हें पता है कि कर रहे हैं। स्टोरी क्रिएट कर रहे हैं कि पहले एक दुकान पे गई, आशीष नु फोन किया। यार ये थोड़ी देर सुनाऊंगा यार, यार स्टोरी स्टोरी थोड़ा बतानी होती है, हमने क्या क्रिएट किया, सारा कुछ खराब कर दिया, इतनी मेहनत की मैंने। और भी कितना सारे जैसे सोच रहे होंगे ऐ साडे ऋषि भरा दे चैनल ते की कर दी गई है, पर यार मैं उसका ना कैमरा चुरा के लाई हूँ कि ताकि छोटी सी वीडियो बना सकूँ, सॉरी वीडियो बना सका, क्योंकि अज वो चैनल 2 साल हो गए ने, मैंने पता नहीं उन्हें याद है कि नहीं, बिकॉज वो इन्ना ज़्यादा बिजी है कि मैंने लगा उन्हें याद होना। तो अभी मैं ना आशीष नू कॉल करन लगी हाँ, देखते हैं
ਆਸ਼ੀਸ਼ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੇਕ ਕਰਦੇ ਆ। यार नहीं, जब मैंने फोन उठाया ना मेरे को पता चल गया था कि मैंने कुछ गड़बड़ कर दी है, क्योंकि मैं फोन करने जा रही हूँ, फोन आ भी गया और फिर मैं उठा भी लिया। बेचारे मैं हमेशा कहना व्लॉगिंग च कुछ फेक नहीं करना चाहिए। मैं आशीष नु फोन करन लग गया, ओ फोन आ भी गया। अरे ये देखो, ये ऐसे भी तो हो सकता है ना कि हाँ मैं उसने पहले कॉल करके तो दोबारा फिर कर रही हूँ। तो इसका मतलब पॉइंट कोई नहीं, कोई नहीं, गल समझदी नहीं पई इन्ना कोलो। ओ ब्रो मेरे मुंह दर्द होने लग गया यार। असल की सब चीजें अपने अकॉर्डिंग, मेरी मेहनत लेकिन अपन कोड नहीं डालेंगे और कुछ करेंगे। पेमेंट होने वाली थी, मैंने कार्ड निकाल लिया। दोबारा करो क्यों कि वो लेना ना शॉर्ट लेना कार्ड डालते। अंकल कहते क्या हुआ कुछ नहीं, मैंने कहा दोबारा करो। अंकल कहते कुछ और भी लेना है कि नहीं, कि 320 की ट्रांजेक्शन तो कर दी, कि नहीं दोबारा करो कार्ड निकाल दिया। ट्रांजैक्शन होने वाली थी क्योंकि शॉर्ट नहीं लेता सी, कार्ड काटता बाहर। सोचो इतना तो ना प्रेजेंस ऑफ माइंड था कि कब पता ये चीज करनी है। सोचो ऐ लल्ली तो नहीं थी, ये मेरे साथ रह रहे की आदत होगी ना, सारे क्रेडिट खुद ही लेना है। ठीक है रे, मैं सुनो उधर से चलते चलते जाओ। ठीक आ रहे हैं बाल। तो बाल तो ठीक आ रहे थे, वो उड़ उड़ के मुंह पे आ रहे थे। क्या हुआ की मैं क्या हुआ की होया बटन दबाओ एकदम से कैसे बोलूंगी एकदम से कैसे बोलूंगी यार वैसे सच में फन है यार ये वजह पहले ही अंदर चले हैं यहां पे कोने में चुपके में आ गए मैं पहले मेरे अंदर गई हूं बंद की है फिर फर्स्ट फ्लोर पे लिए ना फर्स्ट फ्लोर पे लेके गए फिर नीचे लेके आए पर ऐसे ही रहे इसलिए कुछ जाके वापस लेके आना पड़ रहा था उसको। अंदर ए करके कड़िया भी लगी बाहर खाली लिफ्ट दिखे। दो साल हो गया वीक एंड छोटे जे बच्चे नु दो साल बाकी मिलते अगले व्लॉग च, लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब। चलो।